अबे यार बंद पड़ गई। अबे यार चल जा मेरी जान। अरे भाई अब लग रहा है ऐसे ही धक्का मारते मारते घर तक जाना पड़ेगा। गाइज़ मैं तो आप लोग को यही रिकमेंड करूँगा कि प्लीज़ ये वाली गलती कभी मत करना। अब अंधेरा तो गाइज़ ज़िंदगी पर ही आ गया है। बाइक में फ्यूल तो है, फिर क्यों हो रहा है ये? चल तो रही है पर वही है कि बंद पड़ रही है बार बार। मुझे अभी रियलाइज़ हो रहा है कि मैं कितना बड़ा गलती किया हूँ। अबे यार बंद पड़ गई। अबे यार चल जा मेरी जान। अरे भाई बस कैसे कैसे करके घर तक पहुंच जाओ। बाइक बंद पड़ रही है, लगता है मुझे धक्का मार के लेके जाना पड़ेगा आज। बाइक अचानक पिकअप ले रही है, पावर छोड़ रही है। भाई लोग मेरे बाइक का एफआई शायद ख़राब हो चुका है, पता नहीं अब जो भी है घर जाके देखना पड़ेगा। कल मैं घर पे आ गया था बट अभी देखो बाइक क्या करे, जबकि बाइक में फ्यूल है। मैं रेस भी नहीं कर रहा, कम भी नहीं कर रहा, तो भी बाइक ऐसे गचके दे रही है और बंद पड़ रही है। और इतनी, ये देखो बंद पड़ गई, और इतनी ज़्यादा दिक्कत दे रही है ना अभी ये देखो। फिलहाल ना बाइक का हालत देख लो तुम, कितना ज़्यादा कीचड़ से भरा हुआ है। पूरी कीचड़ से भरी हुई है बाइक। ये देखो कितना ज़्यादा कीचड़ है बाइक में, हर जगह। ये देखो कितना कीचड़ है, कितना ज़्यादा कीचड़ है। वैसे धूप के अपोजिट में खड़ा हूँ मैं, तो उसके वजह से आपको उतना समझ नहीं आएगा शायद, बट ये देखो यहाँ से आप पता लगा सकते हो कितना ज़्यादा कीचड़ है बाइक। सबसे पहले तो भाई थोड़ा धूप के अपोजिट में लगा लेता हूँ बाइक को, हम पर अंधेरा आ रहा रहेगा। अब अंधेरा तो भाई ज़िंदगी पर ही आ गया है। अब लग रहा है ऐसे ही धक्का मारते मारते घर तक जाना पड़ेगा। कल हो रही थी बारिश कल्याण में, तो उसके वजह से गाड़ी का हालत ख़राब हो गया। और अभी यहाँ पे धूप थोड़ा ज़्यादा है ना, छाव वगैरह में चल। भाई बीच में मत आ, मेरी बाइक नहीं चल रही है यार। शायद आज ना मेरा प्लान था अम्मू के साथ बाहर जाने का। अरे यार बंद पड़ रही है बाइक। चल जा मेरी जान, बस घर तक पहुँचा दे। शिट, हियर वी गो अगेन। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। और वेलकम क्या ही करना है गाइज, इधर पे ज़िंदगी के लगे पड़े और हम पे शनि भारी हो गया है। कल ही गाइज इसका करा था हमने माइलेज टेस्ट, और 2 वीडियो बनाया था मैंने। एक फुल टैंक का माइलेज टेस्ट का वीडियो बनाया था और एक 1 लीटर के साथ बनाया था। तो 1 लीटर के साथ जो बनाया था वो अभी मैंने लाइव करा है वीडियो। गाइज अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते रहोगे तो मैंने कल स्टोरी डाला था, आपको पता रहेगा कि कल्याण में बारिश हो रही थी, तो बारिश की वजह से ये हाल हुआ है। बाइक का हालत देख लो कितना गंदा है, पूरा कीचड़ से भर रखी है बाइक पूरी तरह से। गाइज एक्चुअली मेरा मम्मी ने भेजा था मुझे तुलसी के पत्ते लाने के लिए, क्योंकि आज 19 तारीख है और शाम को चंद्र ग्रहण है जिसको कहते हैं लूनार इक्लिप्स। तो मम्मी का मानना है कि पानी में तुलसी के पत्ते डालने रहते वगैरह। तो जो भी है, मैं उस काम से बाहर आया था तो मैंने सोचा था बाइक भी वॉश करा लूँगा, बाइक बहुत गंदी हो रखी है। बट बाहर आके देखा तो बाइक ऐसा धोखा दे रही है, ऐसा धोखा दे रही है, बाइक बहुत ज़्यादा बंद पड़ रही है। और मैंने गलती कर दी वो वाली रिस्क उठा के। गाइज़ मैं तो आप लोग को यही रिकमेंड करूँगा कि प्लीज़ ये वाली गलती कभी मत करना। मेरा फ्यूल पंप शायद ख़राब हो चुका है, मेरा जो एफआई बाइक का वो शायद ख़राब हो चुका है। अब देखते हैं जो भी रहता है। अभी कैसे तो मुझे घर पहुँचना है, शायद धक्का मारते जाना पड़े, जैसे भी जाना पड़े, जल्दी जल्दी मुझे घर पर पहुँचना है। और घर पर पहुँचने के बाद देखूँगा बाकी सब चीज़। सबसे पहले तो गाइज़ मैं आपको बाइक में फ्यूल दिखा देता हूँ कि बाइक में मेरे फ्यूल है अभी भी। ये गोप्रो से दिख पाएगा कि नहीं वो पता नहीं, बट लेट्स सी मैं आपको दिखाता हूँ। देखो, आई डोंट थिंक सो गोप्रो में दिख पा रहा रहेगा। मैं ना मोबाइल से दिखाता हूँ आपको, फ्लैश भी ऑन कर लेता हूँ ताकि अच्छे से दिखे। ये देखो बाइक में फ्यूल अच्छा खासा है। ये देखो गाइस, बाइक में अच्छा खासा फ्यूल है, फ्यूल की कमी नहीं है बाइक में। आप बोलोगे कि भाई गाड़ी में फ्यूल नहीं है इसलिए बंद पड़ रही है, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। बाइक में फ्यूल है, पेट्रोल है, फिर भी बाइक बंद पड़ रही है। और इसके पीछे अब रीज़न यही है कि कल मैंने ना इसका पूरा का पूरा पेट्रोल यूज़ कर दिया था। और वैसे एफआई वाली बाइक में रिकमेंडेड होता है कि 2 से 3 लीटर फ्यूल रखो ही रखो। बट कल मैंने रिस्क ले लिया आप लोग के लिए। मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि भाई माइलेज निकाल, क्यों भाव खा रहा है। तो मैंने फाइनली माइलेज तो निकाल दिया। बट अब हाँ चलो जो भी है गाइज़, अभी यहाँ से निकलता हूँ और कैसे वैसे घर पे पहुँचता हूँ। बाइक बंद पड़ रही है, शायद अब धक्का मार के जाना पड़े, जैसे भी जाना पड़े, देखते हैं जो भी है। तो आज के सारे प्लान तो हमें कैंसिल करने पड़े, मतलब बाहर जाना था, नहीं जा पाएंगे। कैसे वैसे पहले घर ही पहुँच जाओ, वही बड़ी बात है गाइज़। स्टार्ट तो हो रही है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाइक स्टार्ट हो रही है, लेकिन ना बीच रास्ते में ना बंद पड़ जा रही है। ऐसा ना हो कि मेन रोड पे बीच रास्ते में बंद पड़ जाए और पीछे वाला आके मुझे चिपका दे, तो बहुत रिस्की है ये चीज़, एक्सीडेंट वगैरह हो सकता है। और ये देखो बस घर तक पहुंचा दे आज।
आई एम रियली सॉरी यार, तुझे इतना तकलीफ दिया मैंने। कल मैंने उसको इतना ज़्यादा तकलीफ दिया कि आज हो रहा धोखा दे रही है, बट स्टिल चल रही है, बट बंद पड़ रही है। तो शायद वही है कि मेरा एफआई ना फ्यूल पंप नहीं कर रहा। अब अभी बाइक ठीक होने तक व्लॉग्स तो नहीं आ पाएंगे। अब कैसे ऐसे बस घर पहुँच रहा हूँ, ये देखो मेरे भी नहीं कर रहा, फिर भी देखो कैसे गच के दे रही है बाइक। भाई लोग यार, बस इस वीडियो को यहीं पे क्लोज़ कर रहा हूँ। मेरा व्लॉग करने का कुछ भी मन नहीं है। अभी मिलता है अगले व्लॉग में, और अगला व्लॉग तभी बनेगा जब ये बाइक बन जाएगी। अभी पहले तो घर पहुँच जाओ जैसे तैसे।